हेलो दोस्तों, क्या आपने आजकल कुछ नोटिस किया? ऑफिस में, मेट्रो में, घर में हर तीसरा बंदा खांसी रहा है। और ये नॉर्मल खांसी नहीं है। लोग 2 हफ्ते से परेशान हैं, एंटीबायोटिक्स खा रहे हैं, सिरप्स पी रहे हैं, बट ये खांसी है कि जाती ही नहीं है। अगर आप भी यही सोच रहे हैं कि मुझे क्या हो गया, तो घबराइए मत, यू आर नॉट दी अलोन। अभी हम फेब एंड मार्च के ट्रांजिशन फेज में हैं, जिसे वसंत ऋतु भी कहा जाता है। मौसम बदल रहा है और हवा में H3N2 एंड पॉलन ग्रेन्स का अटैक हो रहा है।